जुकाम और खांसी के घरेलू नुस्खे। रोज सुबह 4-5 तुलसी के पत्ते चबाएं। अदरक के रस में 1 चम्मच शहद और 1 चुटकी काली मिर्च डालकर चटाएं। गले में खराश और खांसी से राहत के लिए एक बार सुबह और रात को सोने से पहले ये उपाय जरूर करें। 1 चम्मच मुलेठी पाउडर और 1 गिलास गर्म पानी में मिलाएं। इसे दिन में 2 बार लीजिए। बलगम को ढीला करने के लिए पीपली बहुत उपयोगी है। 1 चुटकी पीपली चूर्ण ले, उसमें 1 चम्मच शहद निगल ले। दिन में 1-2 बार लीजिए और ये प्रतिदिन 3 दिन दोहराएं। 1 चम्मच शहद, उसमें 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर ले, दिन में 2 बार, यह भी 3 दिन